आपके लैपटॉप में साउंड नहीं आ रही है और वॉल्यूम के बटन पे आपका अगर क्रॉस का चिन्ह दे रहा है तो मैं आज आपको 4 सेटिंग बताने वाला हूं जिससे आपके लैपटॉप की साउंड आ सकती है 100%। तो उसके लिए चलते सीधा डिस्प्ले पे। यहाँ पे आपको अगर इस तरीके से अगर आपको सिंबल दिख रहा है जैसे क्रॉस का चिन्ह दिख रहा है और लैपटॉप पे साउंड नहीं आ रहा है तो सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है जी, यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे आप देख सकते हो साउंड सेटिंग को ओपन करके आप यहाँ पे वॉल्यूम को ऑन ऑफ करके देख सकते हो। जैसा कि यहाँ पे आपको वॉल्यूम दिख रहा है तो इसको आगे बढ़ा के और आप इसे अप डाउन करके देख सकते हो और उसके बाद आप देख सकते हो जी यहाँ से आपका साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर फिर भी नहीं आ रहा है आपका साउंड तो मैं आपको बता रहा हूँ जिस हिसाब से आपको काम करना है। आपको इसी वॉल्यूम के पास में आपको लेफ्ट क्लिक करना है, ठीक है। लेफ्ट क्लिक जैसे आप करोगे इस तरीके से आपके पास आ जाएगा और यहाँ पे जो साउंड सेलेक्ट आउटपुट का जो ऑप्शन लिख रहा है ना इसको आपको क्लिक करना है और जैसे इसको आप क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पे आपको लिखेगा आउटपुट डिवाइस में स्पीकर्स। अगर स्पीकर्स नहीं दिख रहा है तो इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आप अपना सेलेक्ट कर सकते हो। अगर सेलेक्ट करने का ऑप्शन नहीं देता है तो आप इसके सेटिंग पे क्लिक करो, मोड मिक्सर सेटिंग जो लिखा है इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आ गया आपका आउटपुट डिवाइस के यहाँ पे आप क्लिक करोगे और क्लिक करोगे जैसे ही आपको आउटपुट डिवाइस का ऑप्शन देगा। मेरे में ऑप्शन नहीं दिखा रहा है क्योंकि मेरा ऑलरेडी सिलेक्ट है, लेकिन अगर आप में दिखाएगा। अगर इससे भी नहीं होता है और ये सेटिंग आपको नहीं मिलती है तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, मैं आपको शॉर्टकट की भी बता देता हूँ। उसके लिए आपको करना है विंडोज CTRL और आपको भी टाइप करना है। जैसे टाइप करोगे आपके पास ये चीज़ें निकल के चली आएगी और उसके बाद आप यहाँ पे मिक्सचर पे वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करके और यहाँ पे आप आउटपुट डिवाइस को देख सकते हो इस जगह से। इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाला। अब सेकंड सेटिंग के ऊपर चलते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, विंडोज प्लस आर आपको प्रेस करना है। इससे आपका रन कमांड खुल जाएगा और उस कमांड में आपको टाइप करना है services.mse। जैसा कि यहाँ पे आपको लिखा हुआ आ रहा है, आपको डिस्प्ले पे भी दिख रहा होगा। यही सेम टाइप करना है और टाइप करने के बाद आपको ओके कर लेना है। जैसे ओके करोगे आपका सर्विसेज का पूरा पैनल खुल जाएगा। इस पैनल को क्या करना है तो यहाँ पे आपको नीचे आना और यहाँ पे विंडोज ऑडियो का ऑप्शन ढूंढना है। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको दिखेंगी लेकिन यहाँ पे लाइन से दिखता है, ABCD का जो लाइन होता है ना उसी लाइन से टोटली चीज़ें दिखती है। तो M के बाद आ गया NOP, उसके बाद नीचे आएंगे और W के पास आएंगे और W से विंडोज स्टार्ट होता है तो सभी W वाला शो करेंगे। तो और नीचे आएंगे, धीरे धीरे नीचे आएंगे तो यहाँ पे विंडोज ऑडियो का ऑप्शन आपको दिखेगा। तो मैं एक बार ढूंढ लेता हूँ। देखो फर्स्ट ही में यहाँ पे दिखा है विंडोज ऑडियो का ऑप्शन दिख रहा है ना। वेब क्लाइंट के नीचे वाईफाई के नीचे आपको यहाँ पे दिखा है ऑडियो, ठीक है, विंडोज ऑडियो का ऑप्शन। तो यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है और जहाँ पे ऑटोमेटिक है इस जगह पे आपको राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे रीस्टार्ट पे क्लिक करके फिर से आप इसे रीस्टार्ट कर सकते हो। उसके बाद अपने लैपटॉप को ऑन करके ऑफ करके आप देखो आपका बिल्कुल काम करेगा। अगर काम नहीं कर रहा है तो मैं थर्ड सेटिंग बताने वाला हूँ। उसमें आपको क्या करना है तो आपको सबसे पहले अपने कीबोर्ड में प्रेस करना है Windows+X आपको कीबोर्ड में टाइप करना है। टाइप करने के बाद आपके पास यहाँ पे पूरी चीज़ें आ जाएगी। यहाँ पे डिवाइस मैनेजर को आपको ओपन करना है। जैसे डिवाइस मैनेजर को आप ओपन कर लेते हो उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे आना है ऑडियो वाले साउंड वीडियो। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाला ऑप्शन आपको ढूंढना है, साउंड वीडियो एंड गेम कंट्रोलर। इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जो तीर का चिन्ह दे रहा है, ठीक है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे बहुत सारे आपके जितने ऑडियो ड्राइवर्स इंस्टॉल हैं वो सभी इंस्टॉल आपके आ जाएंगे। यहाँ पे अगर एक दिख रहा है तो एक के ऊपर आप राइट क्लिक करके यहाँ पे अपडेट ड्राइवर पर कर सकते हो। अगर बहुत सारे दिख रहे हैं तो सभी के ऊपर आप राइट क्लिक करके अपडेट ड्राइवर कर लेना। क्या करना है तो देखो यहाँ पे अपडेट ड्राइवर पर जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे लिखेगा सर्च ऑटोमेटिकली फ्रॉम ड्राइवर। तो आपको इस पर क्लिक करके और सर्च कर लेना है ऑलरेडी और यहाँ पे ऑटोमेटिक ये आपका बेस्ट ड्राइवर सर्च करके इंस्टॉल कर लेगा और इससे भी आपका काम हो जाएगा। अगर फिर भी काम नहीं बनता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है और इन सभी को ऑन इंस्टॉल ड्राइवर पर कर लेना है। सभी को ऑन इंस्टॉल कर लेना है। टोटली को ऑन इंस्टॉल करने के बाद आप क्या करो, अपने PC को रीस्टार्ट करना है फिर से और फिर से अपने PC को रीस्टार्ट करोगे। ये विंडोज ऑटोमेटिक ये सभी को इंस्टॉल कर लेगा न्यू अपडेट के साथ में। नेट के साथ कनेक्ट होना चाहिए आपका PC और ऑलरेडी इन सभी ड्राइवर को अपडेट कर लेगा। उसके बाद आप देखो आपका PC में बिल्कुल काम करना स्टार्ट कर देगा। फिर भी अगर नहीं काम करता है तो फोर्थ सोल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ। फोर्थ सोल्यूशन में आपको क्या करना है, Windows+I आपको प्रेस करना है और Windows+I जैसे आप प्रेस करोगे यहाँ पे आपका सेटिंग ओपन हो जाएगा। सेटिंग ओपन होने के बाद आप सिस्टम पे क्लिक करो। सिस्टम पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर ट्रबल शूट का ऑप्शन दिखेगा, ठीक है।
नीचे जैसे आओगे आपको लिखेगा, देखो यहाँ पे है ट्रबल शूट का ऑप्शन, इसको आपको क्लिक कर लेना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे अदर ट्रबल शूट का ऑप्शन दे रहे हैं, इसको आपको क्लिक करना है। जैसे इसको आप क्लिक करते हो ऑडियो के पास में आपके पास यहाँ पर रन दिखेगा, आप इस रन को क्लिक करना, ऑटोमेटिकली ये विंडोज क्या करेगा आपके ऑडियो को रन करके देखेगा जो क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है, और ऑटोमेटिक फिक्स करने के लिए आपको अप्लाई बोलेगा, तो वहाँ पे आप अपना अप्लाई कर देना और अप्लाई करने के बाद ये अच्छे तरीके से ऑडियो को आपको इंस्टॉल कर देगा और उसके बाद 100% आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। फिर भी अगर कोई डाउट रहता है तो आप हमें मैसेज करके बता देना, मैं आपको उसका सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा। और अगर आपके पीसी में अदर किसी रिलेटेड प्रॉब्लम हो रही है उसका भी आप मैसेज कर सकते हो, उस पर भी आपको वीडियोज मिल जाएंगी।